तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, वेलकम बैक टू माय चैनल मोमी खान। तो आज मैं करने जा रहा हूँ फार्टिंग प्रैंक। तो बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है, लास्ट तक देखना वीडियो का मजा लगता है। डायरेक्ट चलते लोकेशन पे। A few moments later. आंटी इधर टॉयलेट कहाँ पे? टॉयलेट उधर है, सीधा। ठीक है। कौन है? मैंने से कहीं देखा है। यही तो बादशाह है। हाँ? टॉयलेट कहाँ पे? सीधा। ठीक है। चीटिंग करता है तू। तोबा तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। अंकल देखिए तो पीछे कुछ लगा हुआ है, चिंगम की क्या है? नहीं है? अरे बाबा! अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहा हूँ। अरे पास मत ही नहीं जाएगा बाबू। तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं। अंकल इधर टॉयलेट कहाँ पे है? बहुत जोर से टॉयलेट लगा। मार्केट में? गजब बेइज्जती है। तोबा तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। इधर टॉयलेट कहाँ पे है? बहुत जोर से टॉयलेट लगा। दोस्त टॉयलेट कहाँ पे? टॉयलेट क्या मायला? अबे साले। नो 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 नो। कभी कभी लगता है कि आप उन्हीं भगवान हैं। अरे भैया देखिए तो पीछे कुछ लगा हुआ है, देखिए तो। क्या हुआ? Oh no! Oh no! अंकल इधर टॉयलेट कहाँ पे है? बहुत जोर से था। कहाँ पे? रोड में जाओ। तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं।
राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो। आंटी द टॉयलेट कहाँ पे? टॉयलेट मार्केट में। ये बहनचोद सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं, मादर चोद के बच्चे। क्या मायला? प्यारी समझ गई। देखिए तो पीछे कुछ चिंगम लगा हुआ है। नहीं है चिंगम? बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। अंकल इधर टॉयलेट कहाँ पे है? टॉयलेट उधर भीतर में जाओ ना। ये ठीक है। उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। भैया इधर टॉयलेट कहाँ पे? आगे जाओ, मुर्गी गोली है, सीधा जाओ। आगे मुर्गी को लेके सीधा। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। अंकल टॉयलेट है इधर। टॉयलेट सीधा जाओ, सीधा। हाँ सीधा जाओ, इस साइड में होगा, सीधा जाओ, जल्दी छोड़ के। अच्छा बात नहीं है। ये बाबूराव का स्टाइल है। भैया इधर टॉयलेट कहाँ पे है? अबे साले। ये भगवान क्या जुल्म है। भैया इधर टॉयलेट कहाँ पे? टॉयलेट अंदर है। अंदर है। ऐसे जाओ, हाँ। लास्ट में इधर टॉयलेट है, किसी से पूछना बता देगा। अरे तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई। वाह क्या सीन है। भैया देखिए तो पीछे चिंगम लगा हुआ है। ये गड़बड़ है बाबा। देखिए ना ठीक से। नहीं लगा। ये अच्छा, ये अच्छा। क्या हुआ? पागल में किया है। नहीं बहुत टट्टी लग रहा है तो इसलिए। तो टाटी लग रहा है तो क्या हो गया? टॉयलेट कहाँ पे है इधर? मुझे तो मालूम है।
हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। क्यों, क्या हुआ? क्या? बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। ऐसी क्या चीज है जो बच्चों को डरा रही है? तो ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके पता, अगर अच्छा लगा तो एक लाइक करें, अपने दोस्तों के शेयर के, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से सब्सक्राइब करें। तो मिलती है किसी नए वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।